नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। सो गाइस, आज की वीडियो का टाइटल देख आपको पता चल ही गया होगा कि आज की वीडियो क्या होने वाली है। आज की वीडियो होने वाली है हाउ टू मेक पिज़्ज़ा विदाउट माइक्रोवेव। सो या एंड अभी मैंने मम्मा को बोला कि मेरे को पिज़्ज़ा खाने की बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही है, मुझे पिज़्ज़ा बना दो। सो मैं कहते हैं ओके मैं बना देती हूँ। एंड आप देखो कि जो प्रोसेस है पिज़्ज़ा का वो क्या है। सो गाइस, ये सबसे इजी एंड सबसे सिंपल पिज़्ज़ा एंड बहुत टेस्टी बनता है। सो सबसे पहले हमें चाहिए पिज़्ज़ा बेस, चाहे कोई भी हो, होममेड हो कि रेडीमेड हो, हमें बस पिज़्ज़ा बेस चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमें चाहिए पिज़्ज़ा सॉस एंड पिज़्ज़ा सॉस को पिज़्ज़ा बेस पे लगा के उसको स्प्रेड करना है। एंड ये पिज़्ज़ा बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है एंड बहुत ज़्यादा ईजी और बहुत ज़्यादा सिंपल रेसिपी है। मेरे को तो जब भी पिज़्ज़ा खाना होता है तो मैं मम्मा से यही बनवाती हूँ। तो उसके बाद हमें चाहिए मोज़रेला चीज़। ज़रूरी नहीं आप मोज़रेला चीज़ जो क्यूब्स वाला चीज़ होता है उससे भी ग्रेट कर सकते हैं, या फिर आप स्लाइस वाला चीज़ भी ले सकते हैं, या फिर आप मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं। बट अगर आपको अपना पिज़्ज़ा टेस्टी बनाना है तो यू कैन टेक मोज़रेला चीज़। सो या एंड यहाँ पे हम ओवरलोडेड पिज़्ज़ा बनाएंगे। तो इसमें मैंने बहुत सारा मेरी मम्मा ने बहुत सारा पिज़्ज़ा चीज़ डाला है। और वाओ यार, ये कितना अभी बना भी नहीं है, कितना टेम्पटिंग लग रहा है यार। वाओ, कसम से मेरे को बहुत टेस्टी लग रहा है। एंड आज मैं बॉइल कर रही हूँ ना, तो आज लाइक मेरे को आज भी बनवाना है, मेरे को आज भी खाना है। और 2-3 दिन से ना मेरी इंस्टाग्राम फीड पे बहुत सारे पिज़्ज़ा आ रहे थे, बहुत सारे पिज़्ज़ा थे। आज लाइक कि मम्मा मुझे बना के दो, मेरे को खाना है। एंड देन सबसे फेवरेट पार्ट आया कॉर्न्स डालेंगे हम। एंड किसी को कॉर्न्स अच्छे लगते हैं, किसी को नहीं अच्छे लगते। एज पर योर चॉइस, आप डाल सकते हैं यहाँ पे। अगर आपको डालना तो डालो, नहीं डालना तो मत डालो, कोई चक्कर नहीं है यार। आपको जैसा पिज़्ज़ा बनाना है वैसा बनाओ। बट मैं कौन चीज़ पिज़्ज़ा बना रही तो कॉर्न्स तो डालूंगी। एंड साथ ही साथ मैं कॉर्न्स डाल रही हूँ। एंड मतलब मैं क्यों बोल रही हूँ, मेरी मम्मा डाल रहे हैं कॉर्न्स। सो वाओ यार, कितना टेम्पटिंग लग रहा है। एंड अब पार्ट आया चिली फ्लेक्स एंड ऑरिगेनो डालने का। सो यार, चिली फ्लेक्स के बिना तो पिज़्ज़ा अधूरा है। चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो का पिज़्ज़ा बिना ना पिज़्ज़ा इतना अधूरा है ना, कसम से। तो ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स को डालना बनता ही है। एंड वाओ यार, चिली फ्लेक्स का जो टेस्ट आता है ना, कसम से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा। एंड मैं आज फिर से पिज़्ज़ा बनवाने वाली हूँ क्योंकि मेरे को बहुत ज़्यादा मन कर रहा है पिज़्ज़ा खाने का इस वीडियो को देख के। तो विदाउट ओवन था तो हमने कढ़ाई को प्रीहीट कर लिया, जिसमें हमने थोड़ा सा सॉल्ट डाला है एंड इसको मतलब रोस्ट होने दिया। देन उसके बाद उसके ऊपर स्टैंड रखा एंड देन पिज़्ज़ा रखा। तो यू कैन सी पिज़्ज़ा कितना ज़्यादा टेम्पटिंग और कितना ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है। सो लेट्स सी कितनी देर में बनता है। ऑलमोस्ट इसको हार्डली 3 मिनट्स लगे होंगे एंड ये पूरा अच्छे से रेडी हो गया था। एंड यू कैन सी यार कितना ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है, कितना ज़्यादा। एंड नाउ पिज़्ज़ा कटर से पिज़्ज़ा कट करेंगे। एंड अब देखो इससे कितनी हीट निकल रही है, कितना ज़्यादा मतलब टेस्टी होएगा। और ये कितना ज़्यादा गर्म है, और पिज़्ज़ा ना गर्म में ही टेस्ट आता है, ऐसे टेस्ट नहीं आता है। तो वाओ यार, बहुत ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है, बहुत ज़्यादा। एंड आप अगर चाहो तो और भी चीज़ डाल सकते हो, ओवरलोडेड बना सकते हो। मैंने भी ओवरलोडेड बनाया है, मतलब मेरी मम्मा ने ओवरलोडेड बनाया। आप भी इससे ज़्यादा ओवरलोडेड बना सकते हो, चीज़ बर्स्ट पिज़्ज़ा। एंड अगर आपको चीज़ बर्स्ट पिज़्ज़ा की वीडियो चाहिए ना तो मेरे को ज़रूर कमेंट करना, मैं ज़रूर लाऊंगी आपके लिए। एंड कुछ लोगों ने बोला था कि पिज़्ज़ा रेसिपी लाओ, तभी मैंने पिज़्ज़ा रेसिपी लाई है। तो मेरे को इंस्टाग्राम पे DM आए थे कि पिज़्ज़ा रेसिपी, तो फिर मैं पिज़्ज़ा रेसिपी ले आई। एंड वाओ यार, इसको चीज़ देखो यार, मेरे को खाने का मन कर रहा है यार, कसम से। आप लोग भी खा लो। वाओ यार, बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। एंड अब मैं फटाफट से लेके आती हूँ। अब ऐसे रुका नहीं जा रहा है, बहुत मन कर रहा है टेस्ट करने का। सो लेट्स टेस्ट इट आउट, कैसा बना ये। वाओ यार, क्या पिज़्ज़ा बना, क्या पिज़्ज़ा बना। सो डिलीशियस। वाओ यार, बहुत टेस्टी लग रहा है। एंड अभी भी मैं ऑर्डर कर रही हूँ, मेरे मुँह में उसका टेस्ट आ रहा है पिज़्ज़ा का, क्योंकि मैंने अभी कल ही खाया है। सो
सो या एंड बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इस रेसिपी को तो ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छी बनी थी, बहुत टेस्टी बनी थी। सो